REPL कंपनी का डॉक्टर एडवाइस नंबर 27 कोल्डेस के नाम से जो ड्रॉप मिल रहा है वो बहुत ही अच्छा एक मेडिसिन कॉम्बिनेशन है। सीज़न चेंज के टाइम पे थोड़ी सी ठंडी हवा से या फिर ठंडा पानी पी लेने से अगर आपको गले में दर्द होता है, नाक से और आँखों से पानी बहने लगता है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा मेडिसिन है कोल्डेस। अगर आपको पुराना सर्दी जुकाम का कुछ इशू होता भी है तो भी ये कोल्डेस ड्रॉप बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके अंदर सैंजुनेरिनम, मार्कसॉल, नाइट्राम्यूर, हाइड्रोस्टिस, सल्फर, एलियम सिफा, जेलसिमियम, आर्सेनिक एल्बम, यूफोर्सिया जैसे अच्छे मेडिसिन डाला हुआ है। 30 ml का ये बोतल आपको 170 के आसपास मिलेगा। इस मेडिसिन के डोज के लिए आपका डॉक्टर से एक बार ज़रूर कंसल्ट करिए।